कैसे हैं दोस्तों। आज हम रिवील करेंगे मैजिक कीबोर्ड और मैजिक माउस और ट्रैक पैड। ये 2015 में लॉन्च हुए थे, लेकिन इसका अपडेटेड वर्जन अभी आ चुका है। हम मैजिक माउस और मैजिक ट्रैक पैड का वीडियो अलग से बनाएंगे, लेकिन आज के वीडियो में हम मैजिक कीबोर्ड करते हैं। ये मैजिक कीबोर्ड 2015 में लॉन्च होके 2019 में इसका अपडेटेड वर्जन आ गया। तो आप देख सकते हैं ये iMac के साथ मिलता है और Mac mini के साथ अगर आपको लेना रहेगा तो आप सेपरेट ले सकते हैं। इसकी कीमत लगभग 8,000 के करीब है। बहुत ही शानदार मैजिक कीबोर्ड। ये सबसे सक्सेसफुल कीबोर्ड है 2007 में जो पहला आया था। बहुत ही बढ़िया है। चलो देखते हैं इसके अंदर क्या है। देखिए, पहले मैं आपको ये बता दूं, ये पहले वर्जन से बहुत लाइट है और थिन भी है, पतला है। चलो देखते हैं इसको ओपन करते हैं। इसे खोलने के लिए आपको यहाँ से एक प्लेट का इस्तेमाल करना पड़ेगा और ये इसका प्लास्टिक हटा के आप इसको अनबॉक्स कर सकते हैं। एप्पल आप देख सकते हैं एप्पल की पैकिंग, और इसे निकालने के लिए हमें यहाँ से स्लाइड करना है ये नीचे। ये आपका मैजिक कीबोर्ड है। जैसे देखते हैं मैजिक कीबोर्ड के, इसमें रिफाइंड की है, बड़े फॉन्ट्स है, बहुत विजिबल है, सॉलिड टच के साथ। अंदर देखने के लिए हम लोग को और एक प्लास्टिक को निकालना पड़ेगा, लेकिन इसके पहले देखते हैं बॉक्स में और क्या है। यहाँ पे मिलती है आपको लाइटनिंग केबल USB-C के साथ। ये आप कंप्यूटर में डायरेक्टली लगा सकते हैं। पहले बता दूँ, ये कीबोर्ड आप कोई भी कंप्यूटर के साथ यूज़ कर सकते हैं। और ये वाई इज इट कॉल्ड मैजिक, क्योंकि पहले जो वर्जन थे इसमें बैटरी आती थी। अभी ये वर्जन में बैटरी नहीं है, ये सेल्फ रिचार्ज है। आपको USB लाइटनिंग पोर्ट से इसको चार्ज करना पड़ेगा। इसके साथ हमें मिलते हैं एप्पल पेपर्स, स्टिकर्स। मेरे ख्याल से इसमें स्टिकर्स नहीं रहेंगे, फिर भी देखते हैं। सो यहाँ पे स्टिकर्स नहीं है, आप देख सकते हैं। कोई स्टिकर नहीं। ये बॉक्स में सिर्फ आपको ये दो चीज़ें मिलेगी। तो चलिए खोल के देखते हैं इसका ये प्लास्टिक रैप। एप्पल की पैकिंग का कोई जवाब नहीं। ये रहा ये मैजिक कीबोर्ड। आप देख सकते हैं कितना पतला है ये कंपेयर टू प्रीवियस 2007 वर्जन जो बैटरी के साथ आता था। और ये है USB-C के साथ, लाइटनिंग केबल के साथ। और इसके पीछे है आपको ये 4 पैड मिलते हैं जो आपका होल्ड स्टडी रखते हैं। बहुत ही शानदार। तो चलिए कंपेयर करते हैं ये नया कीबोर्ड इसके 2007 में जो लॉन्च हुआ था उस कीबोर्ड के साथ। आप देख सकते हैं कि इसके कीज़ कितने छोटे हैं। प्लस आपको AA बैटरी डालनी पड़ती थी, जो कि लास्ट लॉन्ग करती थी 2 महीने आपके यूज़ के ऊपर।
मुझे तो ये 1 महीने में ख़त्म हो जाती थी। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा बम्प है पीछे, तो ये बहुत नॉइज़ी था जब भी हम लोग टाइप करते था। ये कीबोर्ड के साथ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है लाइटनिंग केबल और जैक है यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का बटन, और यहाँ पे ये मैजिक सेंसर। जब भी आप वायर के साथ नहीं यूज़ करना चाहते तो आप इसको वायरलेस में भी यूज़ कर सकते हैं। पीछे की तरफ देखेंगे तो हमको 4 पैड मिलते हैं, बहुत स्टडी है, और आप यकीन नहीं मानेंगे दोस्तों, इसका वेट बहुत ही लाइट है कंपेयर टू दिस। ये और इसमें बहुत फ़र्क है। आप साइड एंगल से भी देख सकते हैं ये कितना पतला है। यस, इसका ये बेस पतला था, लेकिन अभी भी मुझे ये वाला बहुत हेवी लग रहा है। ये कीबोर्ड iOS 10.12 के ऊपर कोई भी डिवाइसेस है, जैसे iMac और Mac mini, इसमें कंपैटिबल है। आप इसको चाहिए तो आपके मैकबुक के साथ भी यूज़ कर सकते थे, चाहे वो कोई भी लैपटॉप हो मैक का। आपको अगर इसको नॉर्मल विंडोज़ लैपटॉप पे भी यूज़ करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट है। आप इसको आपके टेलीविज़न सेट पे भी सेट कर सकते हैं। जैसे हम लोग को ट्रैवल करना है, कहाँ प्रेजेंटेशन है, तो ये बहुत ही हैंडी कीबोर्ड है। ये कीबोर्ड में है सीजर मैकेनिज़्म, चाह से आपको बहुत सॉफ्ट की प्रेस करने मिलती है। ये बहुत ही कम आवाज़ करता है टाइपिंग के वक्त। प्रीवियस जनरेशन वाले कीबोर्ड थे वो बहुत ही नॉइज़ करते थे, बट कंपेयर टू दैट दिस इज़ वे लाइटर एंड लेस नॉइज़। इसके साथ जो हमें केबल मिली थी, ये इसका चार्जिंग केबल है। ये केबल आप किसी भी USB कंप्यूटर में कनेक्ट करके इसको यूज़ कर सकते हैं अगर आप विंडोज़ लैपटॉप यूज़ करना चाहते हैं तो। उसके बाद आपको ब्लूटूथ से इसको कनेक्ट करना है 1G चार्ज के बाद। इसके अंदर लिथियम बैटरी है, तो आप ये कभी भी चार्ज कर सकता है। ये 7 to 8 आवर्स चलती है बैटरी चार्ज होने के बाद। एप्पल प्रोडक्शन कंपनी ने ये कहा है कि ये पहले जनरेशन से 30% लेस नॉइज़ करता है। एप्पल मैकेनिज़्म ने इसमें बहुत सारे इम्प्रूवमेंट लाई है। आप एप्पल का एज़ यूजुअल लेआउट देख सकते हैं, वाइट कीज़, और इसमें जो फॉन्ट्स है वो भी छोटे दिए गए हैं, तो इट्स क्वाइट इजी टू यूज़। एक बात इसमें यह है कि ये एलिमिनेट नहीं होता है। जैसे आप मैकबुक एयर जैसे डिवाइसेस है, उसमें उसका कीबोर्ड रात में लिट होता है या कम लाइट में लिट होता है, तो ये वैसे नहीं होगा। ये बेसिक कीबोर्ड है, ये डिम लाइट में लिट नहीं होता। इसलिए इसमें जो एक की से दूसरे की में जो स्पेस है वो स्पेस्ड आउट है, तो मुझे टाइपिंग करने को कोई तकलीफ़ नहीं होती। प्रीवियस जनरेशन में वो जो कीज़ थे वो बहुत क्लोज थे, तो आप कभी कभी की में सेट कर देते थे, तो ये कीबोर्ड में मुझे ऐसा नहीं लगता है। दूसरी बात, मैं इस एप्पल को दाद दूंगा कि इसका जो एल्यूमिनियम फ्रेम आप देख सकते हैं, पूरा एल्यूमिनियम बॉडी, और इसका कोई कंपैरिजन नहीं है इसका वेट में कंपेयर टू दी अदर कीबोर्ड यू गेट इट मार्केट में। इसको चार्ज करना बहुत ही इजी है, और थंडरबोल्ट केबल के साथ इसको चार्ज कर सकते हैं। ये मिनिमम 2 घंटे में फुल्ली चार्ज होता है। आप इसको फिर उसके बाद 8 घंटा तक यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका यूज़ ज़्यादा है तो ये 6 घंटा तक आपको स्टडी रहेगा। दूसरी बात, अगर आप वायरलेसली यूज़ कर रहे हैं, मतलब ब्लूटूथ के साथ यूज़ कर रहे हैं, तो ये बटन देख सकते हैं आपका मॉनिटर पे, सर्च फॉर ब्लूटूथ, और ये
बटन जो है ये आपको ऑन करना है, तो आपको ये उसके साथ पेयर करना है। ये कुछ नंबर्स पूछेगा आपको पेयर के टाइम पे, 6 नंबर पूछेगा। तो जो मॉनिटर पे नंबर आएंगे वो यहाँ पे आपको ऐसे कीज़ में कनेक्ट करके आपका कीबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा, कुछ सीखे आप इससे। अगर आपको ऐसे ही कुछ नॉलेजेबल वीडियो देखने हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और यहाँ तक मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। सी यू नेक्स्ट टाइम। थैंक यू।